गाइस वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। तो आज देख रहे हैं आप हम लेके आए वीडियोकॉन का सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन। जो कि इसमें प्रॉब्लम था, वॉश चल रही थी और स्पिन नहीं चल रही थी। तो आप देख सकते हैं अभी स्पिन चल रही है। तो ये स्पिन क्यों चल रही है? अब तो स्पिन अब इसलिए चल रही है क्योंकि इसकी मोटर चेंज हुई है। देख सकते हैं ये मशीन है वीडियोकॉन की, और देख सकते हैं इसमें जो मोटर लगी है वो जेन्युइन मोटर है, वाटरप्रूफ, जिसमें पानी अगर जाती है तो कोई इशू नहीं है। ये वाटरप्रूफ मोटर है, आप देख सकते हैं। इसका मतलब इस मोटर को अगर पानी के अंदर भी डाल दे रहे हैं हम तो मोटर ख़राब नहीं होती है। देख सकते हैं ये गियर बॉक्स है। तो आज हम लगा है जेन्युइन मोटर, पत्थर वाली, वाटरप्रूफ। ये है वीडियोकॉन, आप देख सकते हैं वीडियोकॉन की वॉशिंग मशीन है।